हे गाइस, सो गुड मॉर्निंग, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। और भाई सुबह सुबह आज फिर दोबारा से होली चल रही है घर में। ये देखो गाइस, ये देखो भाई, ये देखो। ये नीचे आज हाँ भाई, ठीक है भाई। कैसे कैसे करना आज का सीन? आज का सीन पहले चल रहा है चुन्नू के घर, ठीक है। फिर उनका फाइल लाऊंगे, फिर फाइल बनाऊंगे क्योंकि फाइल बनानी जरूरी है। बैठ। कह रहा का शोरूम आओ स्कूटी के में ट्राई पे ले जाओ है। पेट्रोल खत्म कर दिया हमारा। हमारे खत्म कर दे बोलते यार। किसी दिन पेट्रोल खत्म करके लाऊंगा और दे दूंगा, फिर इनके हाथ में दे देंगे। फिर कहते भाई तुमने पेट्रोल खत्म करा है, हमने ना करा। अरे कोई ना, ट्राई तो लेनी पड़े यार, इन्होंने चेक तो करना ही पड़ेगा क्या दिक्कत है क्या। और सुबह सुबह हमारे घर में होली खेल रहे यार। देख देख पजामा गिल्ला कर दिया मैं। वो तो क्या लग रहा। और यार तू हमारा वालों को देखना कितना महंगा टायर दे रहा है। अरे भाई कुछ मत। अरे यार वो ही बंदा सही दे रहा, फिर हमारा टायर हम उससे ही ले होंगे। उससे ले लेंगे, बाहर तो ले होंगे यार। ये महंगा दे रहे, लगवाना जब भी लगवाना। ले आ दे गाइस, हमें पसंद आया C8 का टायर भाई। ये लगवाऊंगे। अपोलो वगैरह के भी थे, MRF वगैरह भी थे, तो अब की बार C8 का लगवाऊंगा। JK का ना लगवा रहे यार भाई। C8 का ठीक है ना टायर? हाँ C8 का ठीक है। मैं JK का लगवाने की सोच रहा था, पर लगवा लिया पिछली बार। अब की बार C8 का लगवा लिया। तो सबसे बेकार है। ये वाला पुराना टायर देखिए कैसा है, बड़ा फूल रहा अंदर से। खराब हो रखा है। अरे वारंटी में अभी तो देख क्या भाई, अरे छोड़ने 1000-1200 के चक्कर में क्या ही भाई। लो 10 रुपए भाई इसके गिरे होंगे भाई। नहीं बोल। फाइनली गाइस, पुराना टायर हटवा दिया और नया लगवा दिया C8 का। भाई यहाँ लग रहा चला देगा। चल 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 ले। ठीक है। हाँ भाई, चुन्नू द गैंगस्टर। ओ ये अरे नया लगवाया भी। भाई सन्नी ठीक है, तू सुना। ठीक है भाई। कैसे करोगे फिर? आज का क्या सीन है भाई? लर्निंग कहाँ जा रहा है? पुरानी 18 साल का होगा तू? अब तो इसकी सख्त जरूरत है। हाँ सख्त जरूरत है यार। चल फिर हम भी चल रहे हैं ना, टायर चल रहे हैं आगे। ओ भाई यार दोबारा चलो ना क्लिप में ले मान जा यार। बेतन भी रहते अरे कभी तुम आता ना मेरे का यार। सारे काम में तो भाई बड़ा गुब्बारे मार लगे। चला भाई चुन्नू। भाई आ रहे अगेन वी आर चुन्नू जोन ना। और इसलिए सन्नीज गेयर सन्नीज गेयर सन्नी के गेयर में आ गया आज। फिर दोबारा फिर चलेंगे चुन्नू हाउस। चुन्नू हाउस चलेंगे। साढ़े फाइल लेना आया था। देख ले फाइल ले। हरामी, ओ हरामी।
अरे कुछ भी हो, फाइल लेना आया मैं। गाइस रैपट मारा इनने, मेरा कान शुरू कर दिया, सुन हो रहा भी की आवाज आ रही कान में। मैं तो आराम से मार तो तेज मार तो कान फट जाता, कान के साथ कुछ और फट जाता। रुक जाइए सर, फोन टेक लेता हूं। अंगा दिखा रहा है सारे अंगा चश्मा दो बेटे यार के, मैं मत लियो ठीक है। पकड़ियो रे, पकड़िए एक बार फोन पकड़िए। मन हटा दिया। अच्छा हो गया। हट जा। ओ गाइस मुझे पीट दिया गाइस। अरे आप करना मोड़े ठीक है। सारे हरकत नहीं ब्लॉग में यार, ये गंदी हरकत कर रहा ब्लॉग को गाड़ी दे रहे। चुन्नू पटक ले चुन्नू जी का अंडा सेठी वाली एक्ट को नाम। ओ बैड अंदर गया। ओ बोलो बैड दिखा दे, बैड अंदर गया रे। वो बैड अंदर चला रहा। संध्या का नुकसान होगा भाई। उल्टा पड़ा बेटा कुत्ते तू भी तो कुत्ता ही है, सो करे। अरे घर चल रहे सारे, बोलो को अपलोड करेंगे। ला दियो फोन। अरे पीट क्यों रहा है? चांदी पाड़ में घुसट में Lights they flicker and the candles glitter like you're in a thriller. Heart goes pum pum pum. Ghostly figures they can get so bitter. Show you want to enter, you can turn back now. You don't. वो तुक्कड़ की ना भाई, तुक्कड़ की ना है। लगा बोलो मैं लगा साथ बोलो मैं साढ़े स्वागत तुम्हारे दोनों के अंदर। लगाना है ना? बगा चाहिए। दादी के गाइस सन्नी की मशीन है वो, कहे की चेस्ट की। सन्नी के पापा को दहेज मिली थी। अरे सन्नी देख के कह रहा है वो। सन्नी के पापा का दहेज का कुल्लर। कुल्लर ओए गलत नहीं भाई, घर वाला तो कुछ नहीं गलत नहीं भाई। इस फाइल वगैरह ले ली हमने और हम चुन्नर के घर से निकल चुके हैं। हाँ अब हम घर जाने लगे अपने। फाइल बनाओगे ऐसा नहीं? हाँ भाई सॉरी सच्ची। I'm all the sins that you can't confess. I'm just your ghost if we're not undressed. A part of me wish that we never met, but you act like we never. Got too wasted in the bathroom of your parents' house. Then you kissed me in the backseat of a taxi ride. And we said things that were cheesy, but we meant them. There were feelings, and now you deny it. You're in love with the idea of me, but you're not in my reality. Find it hard to even picture it, 'cause my reality ain't your reality, no. घर पे तो पहुंच लिया था मैं, फिर भाई माम मरा रहे हैं तो माम मारना बुला लिया था फ़ोन करके। यहीं बाहर खड़े थे गाड़ी में, ये रहे। Lights they flicker and the candles glitter like you're in a thriller. Heart goes pum pum pum. Ghostly figures they can get so bitter. Show you want to enter, you can turn back now. You don't know where I've been. What's going on inside? Where the monsters like to come alive, come alive. Do you really wanna know
that will never work. I'm a little bit absurd. इनकी गैल की आगा मेरी रेल बना रखी, फोटो दे फोटो दे फोटो, बड़ा बड़ा फोटो खिंचवाने लग रहे हैं। हाथ भी चल रही है, जल्दी आजा। देखो इन्हें देखो कैसे मजे लेने लग रहे भाई, ये देखो ले भाई। गाइस अभी फ़िलहाल बनाने लग रहा हूँ मैं फ़ाइल अपनी, जो कि भाई कल स्कूल में जाके जमा भी करनी है। और ये टीवी भी चल रहा है इधर, टीवी With a pistol on my नीचे भाई फाइल वगैरह बना रहा था, गाने सुनते सुनते बना रहा था, क्योंकि घर पे बहुत शोर हो रहा था, सब आ रहे हैं ना मामा वगैरह, तो वे भाई बच्चे बुच्चे भी वे शोर कर रहे थे। तो मैं आ चुका हूँ छत पे, रोटी वोटी खा के थोड़ी बहुत देर टहल रहा था। आई होप गाइज आज का व्लॉग आप सभी को पसंद आया होगा, पसंद आया तो लाइक कमेंट शेयर और सब्सक्राइब कर देना। मिलता है गाइज जल्दी से न्यू व्लॉग में, बाय।